सांस की तकलीफ, घरघराहट, थकान और कमजोरी, वजन कम होना, सीने में तकलीफ, खांसी में खून आना, ये सब फेफड़े में खराबी होने के संकेत है। चेतावनी के संकेतों को नजरअंदाज न करें। आपके फेफड़ों को तुरंत मदद की जरूरत हो सकती है। एलोपैथिक इंग्लिश दवाएं खाने से एलर्जी हो सकती है और रिएक्शन कर सकती हैं। एलोपैथिक इंग्लिश दवाइयों की केमिकल इफेक्ट से आपके शरीर में अन्य रोग समस्याएं हो सकती है। उनसे छुटकारे के लिए आयुर्वेदिक औषधि और ट्रीटमेंट अपनाएं। एलोपैथिक इंग्लिश दवाइयों में लाखों रुपए खर्च करने के बजाय आप अपने बजट में आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट अपनाएं। स्त्री पुरुष के शरीर में किसी भी प्रकार के रोग के सारवार के लिए आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट और औषधि अपनाएं। किसी भी प्रकार के ऑपरेशन के बिना आयुर्वेदिक इलाज के लिए हमारे निष्णात डॉक्टरों की सलाह और मार्गदर्शन लें। उधना दरवाजा, सूरत।